لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین فقہ الجنائز میں ہماری بات چل رہی تھی اور بات ہماری یہاں تک پہنچی تھی کہ میت کو قبر میں کس طریقے سے دفنایا جاتا ہے دفن کرنے کے بعد مٹی کو برابر کر دینا اور اسے کوہان کی شکل میں بنا دینا اتنا جو مٹی زمین سے نکلی ہوئی ہے اسی کو ملا کر کے تاکہ قبر معلوم ہو اور قبر معلوم ہوگی تو اس کی بے ادبی لوگ نہیں کریں گے وہاں کوئی جا کر کے بیٹھے گا نہیں کیونکہ قبروں پر بیٹھنے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا یہاں تک بات ہماری ہو گئی تھی اس سے اب آگے دفن کرنے کے بعد کیا کرنا چاہیے دفن کرنے کے بعد کیا کرنا چاہیے اس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ جب دفن کیا آپ نے آپ کے زمانے میں یہ چیز ہوئی تو آپ نے دفن کے بعد صحابہ سے کہا کہ تم لوگ استغفروا لأخیکم ان کے لیے مغفرت کی دعائیں کرو جو تمہارا ساتھی قبر میں دفن کر دیا گیا ہے ان کے لیے تم لوگ مغفرت کی دعائیں کرو استغفر لأخیہ واسأل اللہ لہ التثبیت اور اللہ تعالیٰ سے اس کے لیے ثابت قدمی کی دعا کرو یہ بندہ اللہ کا اب اس سے سوال کیا جائے فَإِنَّهُ الْعَانَ يُسْأَلْ اس سے ابھی سوال کیا جائے گا تو قبر میں دفنائے جانے کے بعد فرشتے آتے ہیں اور آ کر کے سوال جواب کرتے ہیں وہ بات آپ کے سامنے بار بار دروس وغیرہ میں آئی ہے یہاں فقہ الجنائز میں اس تفصیل کو بیان نہیں کرنا ہے کہ کیا سوال ہوگا جواب کیا ہوگا اسے یہ نہیں لیکن یہ ثابت ہے کہ جب اس سے سوال و جواب کیا جائے گا تو اس پر وہ ثابت قدم رہے اس کی زبان سے صحیح جواب نکلے اور کلمہ لا الہ الا اللہ پر اس کی ثبات قدمی ہو تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم اس کے لیے دعا کرو ثابت قدم رہنے کی اس پر ثابت رہنے کی صحیح طریقے سے جواب دینے کی اور ساتھ ہی ساتھ مغفرت کی دعا کرو اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی اور یہیں سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ دفنانے کے بعد فوراً گھر واپسی کے بجائے میت کے لیے دعا کرنی چاہیے جس کو دفن کیا گیا ہے اس کے لیے دعا کرنی چاہیے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے اتنا ہی کافی ہے یہ مسئلہ ثابت ہو جاتا ہے اب یہ دعا کیسی ہونی چاہیے اب یہاں سے اختلاف شروع ہوتا ہے کہ دعا کیسی ہونی چاہیے کیونکہ یہ تو ثابت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان کے لیے دعا کرو ان کے لیے ثابت رہنے کی دعا کرو یہ بھی ثابت ہے مغفرت کی دعا کرو ثابت ہے آپ نے صحابہ سے کہا ہے کہ آپ دعا کرو ثابت ہے یہ بھی ثابت ہے ایک حدیث میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دفنانے کے بعد لوگ اتنی دیر تک وہاں پر ٹھہرتے تھے جتنی دیر میں اونٹ کو ذبح کر کے گوشت اس کا تقسیم کیا جائے میں اس لیے تھوڑی میرے اس چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی کہ ابھی دو چار روز پہلے کی بات ہے کہ ایک صاحب نے یہی سوال کر دیا کہ یعنی اب تک ان کے گھر کسی کا انتقال ہوا تھا تو اتنی دیر تک نہیں ٹھہرے تھے انہوں نے یہ حدیث سنی تو ان کو بڑا عجیب لگا کہ ہم لوگ تو اتنی دیر نہیں ٹھہرے تھے
क्योंकि आज अगर आप हिसाब लगाएंगे तो कोई शख्स अगर ऊँट को ज़बह करके गोश्त को तकसीम करने बैठेगा तो शायद पूरा दिन निकल जाएगा, पूरा दिन निकल जाएगा। तो ये चीज आज हो सकती है कि अगर हम अपने लिहाज से इस बात को सोचेंगे तो उसमें ये चीज हो जाएगी, पूरा दिन निकल जाएगा। हम लोग तो शायद अगर हम लोग करने बैठेंगे तो एक दिन नहीं कई दिन चले जाएंगे, लेकिन इसको आप उस जमाने के लिहाज से सोचिए, वो मुश्किल से उनको एक घंटा भी नहीं लगता होगा, एक घंटे के अंदर अंदर ही वो पूरा काम करके, उनका अपना हाथ, उनकी आदत है, उनका काम है, वो फौरन कर लेते होंगे। तो एक अंदाजा एक सहाबी ने जिक्र किया है, आपको उसके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है कि कितना टाइम लगाएंगे वहां पर, कितना टाइम लगाएंगे इसका कोई मसला नहीं है, लेकिन दफनाने के बाद उसके लिए दुआ करना, मगफरत की दुआ करना, साबित कदमी के लिए दुआ करना, ये चीज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से कही है, ये चीज साबित है। अब ये दुआ कैसे करेंगे, ये मसला है सिर्फ कि कैसे करेंगे। आपके लिहाज से ये दुआ कैसे होनी चाहिए, अलग अलग हर आदमी खड़ा होकर के वहां पे दुआ कर ले, हाँ? उसके लिए किबले की तरफ चेहरा करना भी कोई जरूरी नहीं है, जैसे हैं वहां खड़े हैं उसके लिहाज से दुआ कर ले, क्योंकि दुआ करने के लिए आपने ये भी नहीं कहा कि सबकी सब किबले की तरफ चेहरा कर लो, कुछ आपने नहीं कहा। जब नहीं कहा तो अपनी असल पे बाकी रहेगा मसला, यानी ये चीज कही जाएगी कि आदमी वहां पे जो है वो अपने लिहाज से जैसे है दुआ कर ले। एक शक्ल ये होती है, एक शक्ल ये होती है कि एक आदमी दुआ करे और बखिया लोग आमीन कह लें उसकी दुआ पर, ये दूसरी शक्ल होती है। इसी का नाम आज की जबान में, आज के जमाने में इज्तिमाई दुआ, क्या कहा जाता है इसको, इज्तिमाई दुआ। जनाजे को दफन करने के बाद इज्तिमाई दुआ करेंगे या नहीं करेंगे, अब ये लोगों के सवाल उठते रहते हैं, क्योंकि ऐसा होता है कि कब्रों पर लोग, कब्रों पर जा करके दफन करने के बाद कब्रों के पास इज्तिमाई दुआ करते हैं, तो अब उनका दुआ करना, इज्तिमाई दुआ का मतलब ये कि एक आदमी दुआ कर रहा है और दूसरे सब लोग आमीन कह रहे हैं, ये दुआ करना ये सही है या नहीं है, यहीं से ये सवाल आता है। जब ये सवाल आया, ये चीज़ अमल में आ गई, तो अब उसी हदीस की रोशनी में, जो हदीस अभी मैंने पेश की उसी की रोशनी में, बाल तो कहते हैं ना इज्तिमाई दुआ कर सकते हैं, क्यों कर सकते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अपने सहाबा से, सहाबा के मजमे से आपने ये बात कही, पूरी जमात को खिताब करके बाद आपने कही कि आप लोग उनके लिए दुआ करो, मगफरत की दुआ करो, साबित रहने के लिए दुआ करो, क्योंकि उनसे सवाल किया जाएगा। अभी आपने सबको मुखातब करके ये दुआ, तो जमा का सेगा इस्तेमाल किया गया, अरबी जबान के लिहाज से एक मुफरत का सिंगुलर जिसे कहते हैं और एक होता है जमा का, यानी प्लोरल, उस सेगा इस्तेमाल किया गया। तो इस लिहाज से इज्तिमाई शक्ल में लोग अगर उसको दुआ को करते हैं तो कोई हर्ज नहीं, दुआ कर सकते हैं, जायज है, सही है। यहां से ये बात आती है और ये मसला इख्तिलाफ का शिकार हो जाता है कि लोगों में इख्तिलाफ हो गया कि ये दुआ इज्तिमाई होगी या इन्फिरादी होगी, ये मसला जो है पैदा होता है, ये मसला आता है। तो मैं चाहता हूं कि आपके सामने थोड़ी सी वो तफसील आपके, क्योंकि ये बराबर जो है उठता रहता है। अगर आप उस हदीस पर गौर करेंगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने की पूरी बात अगर आप देखेंगे तो ये चीज आपको नहीं मिलेगी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे और आपके सहाबा आमीन कहते थे, ऐसा नहीं देखेंगे। नाजुक से नाजुक मरहले पर मैंने जब हदीसों पर पढ़ करके गौर किया या सीरत की किताबें पढ़ करके देखा तो जो बहुत नाजुक मरहले थे, जिसमें से एक मरहला बद्र की जंग का था। बद्र की जंग में क्या आता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआएं करते हैं बहुत रो करके, अल्लाह ताला ये जमात है, अगर ये जमात आज महफूज नहीं रहती है, शहीद हो जाती है सब की सब, तो बहरहाल मुसलमानों की ये ताकत ये खत्म हो जाएगी, फिर अल्लाह ताला की इबादत करने वाला दुनिया में तो अल्लाह ताला जिसको चाहेगा पैदा कर देगा, अल्लाह कर देगा। अल्लाह तबारक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत रो रो करके दुआएं किया, गिड़गिड़ा करके दुआएं की अल्लाह ताला से, लेकिन आपने दुआ
अकेले ही गए थे। उसमें क्यों? क्योंकि आते हैं अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु, कहते हैं अल्लाह के रसूल बस काफ़ी है इतनी जो दुआ आपने, अल्लाह ताला आपको ज़ाय नहीं करेगा, अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाएगा, अब इत्मीनान रखिए अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाएगा। तो सीरत की किताबों में ये चीज़ मौजूद है और ये बड़ा नाजुक मसला था। इसके अलावा भी मुख्तलिफ मौके ऐसे आए कि अल्लाह के रसूल सल्लम ने दुआ की है, लेकिन उस दुआ पर सहाबे कराम आमीन बोले थे, ये चीज उसमें जिक्र नहीं आती है। जब बड़ी कहसाली का मसला था और एक सहाबी ने आकर के जुम्मे में आप खुतबा देते, एक सहाबी ने आकर के कहा कि आप दुआ कर दीजिए, ये नहीं कहा था आप दुआ करा दीजिए, बल्कि क्या कहा था, आप दुआ कर दीजिए, बारिश बरसाए अल्लाह ताला, इसलिए कि बड़ी परेशानी है और जो है सबके सब लोग हलाकों बर्बाद हो जाएंगे। तो आपने बारिश की दुआ की, दुआ जो है कबूल हुई, फौरन बारिश हुई, आप ही ने दुआ की। और कई रिवायतों में ये जिक्र नहीं आता है कि आपने दुआ की और सहाबा जो बैठे हुए थे, जाहिर सी बात है कि जुमे के खुतबे में सुनने वाले सहाबा की एक बड़ी तादाद रही होगी, लेकिन कहीं ये नहीं आता है कि उन्होंने आपकी दुआ पर आमीन कहा। उसकी जरूरत यानी ये जो इज्तिमाई दुआ का मसला कि एक आदमी दुआ करे और दूसरे लोग उस पर आमीन सिर्फ कहें, ये लगता है यानी अहादीस वगैरह पढ़ करके कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ऐसी कोई शक्ल नहीं थी उस वक्त। ये चीज़ें बाद के दौर में पेश आई। ये था कि सब लोग दुआ करें, ये चीज़ थी। जैसे ये जो जनाजे का ही मसला है, इसमें भी यही चीज़ आएगी कि सब लोग, आपने कहा सबसे कि आप सब लोग दुआ करो, तो सब लोग दुआ करेंगे वहां पर, सब लोग दुआ करेंगे, ये चीज तो समझ में आती है, सब लोगों के दुआ करने की बात तो समझ में आती है, लेकिन ये नहीं आती है उसे समझ में कि आप दुआ करें और लोग आमीन कहें, ये समझ में क्यों नहीं आती है कि अगर ये चीज हुई होती तो अल्लाह के रसूल सल्लम सहाबा से न कहते कि आप मगफिरत के लिए दुआ करो, बल्कि आप हाथ उठाते, दुआ करते ऊंची आवाज में, सारे सहाबा सुनते, सब आमीन कहते, मसला खत्म हो जाता, आपको कहने की जरूरत ही नहीं थी। तो उसी हदीस के अल्फाज बता रहे हैं कि ये शक्ल नहीं थी, इज्तिमाई अंदाज से दुआ करने की ये शक्ल नहीं थी उस जमाने में। तो बार बार आप यही कहते सहाबा से कि आप लोग दुआ करो, आप लोग दुआ करो, आप सहाबा से कहते कि आप लोग दुआ करो, ये कभी नहीं कहते कि मैं दुआ करता हूं आप लोग आमीन कहो। ये आज के दौर में शुरू हो गई चीज। मैं असल ये कहना चाह रहा हूं कि ये मसला सिर्फ दूसरे लोगों का नहीं है, हमारे यहां भी ये चीज है, हमारे यहां हमारे मसलक में भी ये चीज है। लोग इस इंतजार में रहते हैं कि इमाम साहब या खतीब साहब या जिनको भी साथ में लेकर के गए, चाहे जनाजे का मसला हो, कब्र पे जाकर के दफनाने के बाद का मसला हो, या और मसले हो, या चाहे वितर में जो अभी रमजान के महीने में वो हरमैन की तकलीद करते हुए लंबी लंबी दुआएं और पीछे लोगों का आमीन कहने का मामला, सब का सब यही है। आप कहीं अल्लाह के रसूल के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने की अहादीस पढ़ लीजिए, कहीं चीज नजर नहीं आई, जबकि ये है कि कसरत से दुआ करने के लिए कहा, कसरत से दुआ करने के लिए कहा अल्लाह के रसूल, सहाबा को ताकीद फरमाते रहे, कुरान में बार बार जिक्र आया कि अल्लाह ताला से मांगो, अल्लाह ताला से मांगो, वही है तुम्हारी दुआएं सुनने वाला है, तुम्हारी परेशानियां, मुझे क्या परेशानी है, इमाम साहब को मालूम है। मुझे दुआ करनी है, लोग भूल गए इस बात को कि हमें दुआ करनी है अल्लाह ताला। लोग ये समझते हैं कि हम दूसरे की दुआ पर आमीन कहेंगे तो पूरा जितना बड़ा मजमा रहेगा उतनी ही जल्दी दुआ, यानी उनकी वजह से हमारी दुआ कबूल हो जाएगी, हम ये समझते हैं। और यहीं से ये सिलसिले शुरू हुए। हम दूसरों पर तो एतराज करते हैं, किन पर एतराज करते हैं, तबलीगी जमात पर और दूसरों पर, की जो तबलीगी इज्तिमा होता है तो आखिरी सेशन जो उसका होता है वो दुआ का होता है और ऐलान होता है। लाखों का मजमा सिर्फ किसके लिए आता है, दुआ पर आमीन कहने के लिए था। उनके जहन में यही बात होती है, साफ बात, वो अपनी जबान से ये कहते हैं, क्या कहते हैं वो,
कितने बड़े मजमे में पता नहीं कितने अल्लाह के वली होंगे, वो आमीन कह देंगे तो हमारी दुआ भी उनकी वजह से, उनका अकीदा है तो वो करते हैं, क्या हमारा भी अकीदा है? ये हमारा तो ये अकीदा नहीं है, हम तो अकीदा ये रखते हैं कि जो भी अल्लाह पर ईमान रखने वाला बंदा है, जिसके दिल में भी तकवा है, वो सब की सब अल्लाह के वली है। और मैं अपनी जरूरत के लिए जो अल्लाह से मांगूंगा, जिस शऊर के साथ, जिस एहसास के साथ, वो दूसरे के दिल में पैदा नहीं होगा। मेरी जरूरत है, मुझे मांगना है, वो चीज होनी चाहिए। यहां तक कि लोग अब इसी इंतजार में रहते हैं कि कहीं इज्तिमाई दुआ हो तो हम जाकर के उसमें अमीन कर ले। मैं जहां पे पढ़ता हूँ, रहता हूँ जो है, वहां पर भी देखा मैंने ये चीज कि लोग वितर की नमाज में बहुत सारे लोग आते हैं, सिर्फ किसके लिए? लंबी दुआ के लिए आते हैं, उसके पहले नहीं। कोई बात नहीं, अगर उनको काम था या वो खड़े होने की ताकत नहीं है, कोई जो है तरावी की नमाज फर्ज और वाजिब तो नहीं है, नहीं शरीक हुए उसमें, कोई बात नहीं। लेकिन किसके लिए आखिर में किसके लिए आते हैं? वितर की नमाज के लिए आते हैं, और वो भी वितर की नमाज में सिर्फ दुआ के लिए। यानी बाद लोगों को देखा कि वो तीन रकात दो रकात पर जो सलाम फेरते हैं उसमें भी शरीक नहीं होते, सिर्फ आखिर की एक रकात सिर्फ आमीन कहने के लिए आते हैं। उनके जहन में वही बात है, तबलीगी जमात के उस इज्तिमा में और इसमें क्या फर्क है, मुझे तो नहीं समझ में आया आज तक। किसी और को समझ में आया हो तो समझा सकता है, लेकिन मुझे तो आज तक इसमें कोई फर्क समझ में नहीं आया कि क्यों हम उनको इनकार करते हैं कि सिर्फ लोग दुआ के लिए मजमा इकट्ठा होता है आमीन कहने के लिए, और क्यों हम इस पर इनकार नहीं करते, क्या फर्क है दोनों में आखिर? तो ये चीज है, आज हम हमारा ये मामला है। कुछ लोग अरबी जबान जानते हैं, चलो उनकी बातों से, अक्सरियत जो पीछे नमाज पढ़ने वाले की होती है वो अरबी जबान नहीं जानती होती है, वो सिर्फ आमीन कहते हैं, कहाँ कहते हैं उनको पता भी नहीं। यानी मैं सिर्फ उसमें शरीक नहीं होता हूँ मैं, हालांकि मस्जिद में मुझे रहना पड़ता है क्योंकि मुझे दर्स देना होता है उसके बाद, तो मैं उसमें शरीक नहीं होता, पीछे बैठा रहता हूँ। तो मुझे यकीन मानिए, अगर मैं नमाज हूँ तो मुझे हंसी आ जाएगी आमीन सुनकर, मुझे पीछे आ जाती है, इसलिए मैं कहता हूं कि मुझे हंसी आ जाए। वो ये मसला है लोगों को, हालांकि मैंने भी दर्स में ये बात जिक्र की, जो अल्लाहुम्मा हदीनी फीमन हदीत, जो सिर्फ वितर की दुआए कुनूत जिसे कहते हैं, कुनूते वितर कहते हैं, कुनूते उतनी दुआ जो छोटी सी है, उसमें भी जुमले जो बीच में ऐसे हैं जहां रुक जाते हैं इमाम साहब, तो इमाम साहब जहां भी रुक जाते हैं आमीन बोल देते हैं, तो उसमें भी बोल देते हैं। उसमें मैंने कहा भी, समझाया भी कि ये जो है पूरे दुआ उसका माना क्या है, उसका क्या है, और यहाँ अगर रुकते हैं तो यहाँ जो है वो दुआ कोई नहीं है, वहां पर अल्लाह ताला की तारीफ होती है। हम तो सुना होती है, कल भी जो है सुना तो इमाम साहब वो शुरू जो किए अल्लाहुम्मा लकल हम्द, उसके साथ जो है शुरू किए तो तकरीबन एक 10 मिनट तक तो सिर्फ वही था, यानी अल्लाह ताला की हम्द सना थी उसमें, और कुछ भी नहीं था। तो वो जो है सब, लेकिन जहां रुकते हैं अस्अलुकल्लाहुम्मा वहां भी क्या बोलते हैं, अभी दुआ आई नहीं, अभी तो बोलते। अब मसला क्या है कि ये चीज लोगों को मालूम होनी चाहिए कि हमारे, यानी वो तो उर्दू में कहते हैं आमीन कहले वाला समझता है कि दुआ क्या की जा रही है, वहां वो जमा होकर के अगर आमीन कह देते हैं तो हम कहते हैं कि आप गलत करते हो, और यहाँ कुछ भी नहीं जान रहे होते हैं फिर भी हम कहते हैं आप सही कह रहे हैं। यहाँ नमाज के अंदर है और वहां नमाज के बाहर है, वो भी फर्क है। नमाज के अंदर बहुत सारी पाबंदियां हैं जो नमाज के बाहर नहीं होती, लेकिन है हमारा ये अंदाज होता है, हमारे कहने का ये अंदाज होता है। तो ये मुझे अब तक समझ में नहीं आई बात, किसी को समझ में आई हो तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन मुझे समझ में ये बात नहीं। कुनूते नाजिला का एक मसला है अलग, कुनूते नाजिला
जो किसी भी नमाज में पढ़ सकते हैं, वितर की नमाज में भी पढ़ सकते हैं। कुनूत नाजिला पढ़ें तो बात दूसरी है, वो एक अलग मसला है। उसमें आदमी जो है जो भी दुआ चाहे कर सकता है, साबित दुआ कोई जरूरी नहीं। और अपने लिए भलाई की और साथ में दुश्मनों की बर्बादी की, उन पर जो है अल्लाह ताला का अजाब नाजिल हो, उसके लिए वो उसी को कुनूत नाजिला कहते हैं, जो किसी मुसीबत और परेशानी के वक्त में पढ़ी जाती है। वो किसी भी नमाज में हो सकती है, वो जो है फजर में भी हो सकती है, जोहर में भी, असर में भी, मगरिब में भी और ईशा में भी, यहाँ तक कि वितर की नमाज में भी पढ़ सकते हैं, वो किसी भी नमाज में पढ़ी जा सकती है। वो जो ये सिलसिला जो शुरू हुआ है, जहाँ तक हमने देखा, हमने अपने बचपन में अहले हदीस मस्जिद में ये चीज़ नहीं देखी थी। बाद में जब हरमैन की तकलीद करने का बहुत ज़्यादा लोगों में ये हुआ, तो वही और सेम वही दुआ याद करके इमाम साहब पढ़ते हैं, उसी लहजे में और वही दुआ याद करके पढ़ना चाहते हैं। बहुत से ऐसे इमाम भी हैं हम जानते हैं तरावी में, जिनको खुद उन दुआओं का माना नहीं मालूम है, सिर्फ याद किए, जैसे कुरान याद किए हैं, और वो दुआ पढ़ते हैं, रुकते हैं और लोग आमीन कहते हैं, उनको खुद भी नहीं मालूम है मैं मांग क्या रहा हूं। वो दुआ क्या हुई जिसमें मुझे ये नहीं मालूम है कि मैं मांग क्या रहा हूं। कद मरतबा ऐसा भी हुआ है, चूंकि उनको भी पता नहीं होता है कि जो है क्या है उसमें, ऐसे भी यानी बाज़ ज़ाइमा को मालूम है, वो अच्छी तरह से अरबी ज़बान जानते हैं, उनको मालूम है, उनको ही बात नहीं कर रहा हूं। लेकिन बाज़ ऐसे भी हैं उनको नहीं पता है, कहीं ला छूट जाता है दुआ में, तो बद्दुआ बन जाती है, वहां पर भी लोग आमीन कहते हैं, कहीं मामला उल्टा हो जाता है। एक आध मरतबा इमाम साहब से नमाज पढ़ाने में भी हो जाता है ऐसा, एक मरतबा ऐसा कोई वो इसमें आखिर पारे में एक सूरा है, तो उसमें खैरुल बरिया और शरुल बरिया आता है, आता है नहीं, खैरुल बरिया और खैरुल बरिया का मतलब होता है ये लोग मखलूक में सबसे बेहतर है, शरुल बरिया का मतलब होता है सबसे बुरे। तो जहां खैरुल बरिया आया हुआ है वहां पर इमाम साहब क्या पढ़ दें, शरुल बरिया, पूरा चेंज हो जाएगा, मुकम्मल तरीके से चेंज हो जाता। और ऐसा हुआ है, एक मरतब खुद मैं पीछे था तो इमाम साहब से ये गलती हो गई, उन्होंने अब वो याद किए, वो गलती हो जाती है, वो गलती है, मैं ये नहीं उनके ऊपर कोई तनकीद नहीं, लेकिन मैं क्या कर रहा हूं, गलती से निकल जाता है वहां पर जहां क्या है खैरुल बरिया, वहां शरुल बरिया, और जहां शरुल बरिया है वहां पर खैरुल बरिया। कुरान में इस तरह की आयतें हैं, वहां पर गलतियां जो है कभी कभी इमाम साहब से हो जाती है। जो है इसी तरीके से कभी पूरा उसमें कोई मसला नहीं है, नहीं कोई ये ना समझे कि हम कोई तनखीस कर रहे हैं और उनके ऊपर कोई अजाब होगा, नहीं, वो गलती से हुए, मैं कहना चाह रहा हूँ गलती से चीज हो जाती है। जो कभी जन्नत का नेमतों का मसला आता है, किसके बाद जो लोग ईमान लाए, नेक अमल किए, उसके बाद वो जन्नतों की उनके लिए नेमतें हैं, और जन्नत का जहां तस्करा आता है वहां जहन्नम का भी अक्सर ऐसा होता है कि कुरान में तस्करा आता है, तो बुरे लोगों के साथ जहन्नम का तस्करा, वो बुरे लोगों के बाद जो जिक्र आया उसके बाद किसका आ गया, उसका पढ़ने में जो है गलती से, जो ऐसा भी हुआ है पीछे पढ़ते हैं तो जरा कभी अरे ये बहुत बड़ी होती है गलती, लेकिन बहरहाल उनको उसकी वजह से कोई अजाब, कभी गलती से चीज होती है, और गलतियों की अल्लाह ताला के यहाँ जो भूल से और गलती से चीजें होती हैं वो माफ है। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना अव अख्ताना, लेकिन हम ये कहना चाह रहे हैं कि वो समझ होनी चाहिए, जो हम अल्लाह से मांगते हैं, हम अल्लाह से जो चीज तलब करते हैं उसकी हमें समझ होनी चाहिए। इसीलिए बाज़ उलमा ने तो यहां तक कहा कि आप अगर सजदे की हालत में दुआ करते हैं, सजदे की हालत में दुआ करते हैं तो अपनी जबान में भी कर सकते हो, क्योंकि अपनी जबान में करेंगे तो आप उसको समझ सकते हैं, आपको जो दुआ करनी है आप समझ सकते हैं कि आपको दुआ क्या करनी है, अल्लाह ताला को सारी ज़बानें मालूम है। नहीं, वो नमाज की हालत में वो बात कहते हैं, नमाज की हालत में अगर आप कर रहे हैं तो, हालांकि नमाज की हालत में मैंने कहा कि बहुत पाबंदियां हैं, लेकिन कि जो हम दुआ कर रहे हैं उसको हम समझें कि हम अल्लाह ताला से मांग क्या रहे हैं,
کیا طلب کر رہے ہیں وہ معلوم ہونا چاہیے ہم کو. ایک مرتبہ ایک مسجد میں وہاں درس دیا ہوں ایک سال میں, تو آ کر کے جو ہمارے امام صاحب تھے جو تراویح کی نماز پڑھا رہے تھے ان سے کہا, صاحب نے آ کر کے کہا کہ بھائی فلاں مسجد میں بہت لمبی دعا ہوتی ہے, آپ اصل میں وہ صرف وتر کی جو دعا ہے چھوٹی سی وہی دعا پڑھتے تھے, زیادہ نہیں پڑھتے. کہ ان کو ارے آپ چلو مان لیا آپ نیک آدمی ہیں آپ کو دعاؤں کی اتنی ضرورت نہیں, لیکن ہم گناہگار لوگ ہم کو تو ضرورت ہے نا. آپ ارے بھائی آپ گناہگار ہو تو آپ دعا کرو گے یا وہ دعا کریں گے آپ کے لیے؟ پہلے یہ کیوں سوچ لیا کہ ہم گناہگار ہیں انہیں کہ نہیں. اللہ تعالی اپنے اس بندے سے جو بندہ ہاں گناہگار ہے گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے لیکن آ کر کے رو کر کے اللہ تعالیٰ سے اس کی معافی چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ اسے خوش ہوتا ہے کہ نہیں؟ وہی مانگے گا تب نہ خوش ہوگا, کوئی اور اس کے لیے مانگے گا تب وہ خوش ہوگا. اسی کو مانگنا, اسی کو طلب کرنا ہے, تو اس کا زیادہ اہتمام ہونا چاہیے تاکہ ہم خود دعا کرنے کے عادی بنے. اجتماعی دعاؤں کے نتیجے میں یہ ہوا کہ لوگ خود دعا کرنا بھول گئے. اب جو ہے مان لیجیے ہماری مسجدوں میں ایسا نہیں, لیکن احناف کی مسجد میں آپ جائیں گے تو لوگ سلام پھیرنے کے بعد امام صاحب جو دعا مانگیں گے وہی بھائی آپ دعا مانگو, آپ کی دعائیں آپ کی طلب آپ کی ضرورت الگ ہے امام صاحب کی الگ ہے, آپ مانگو آپ کی چیزیں بیٹھ کے مانگو, کون منع کرتا ہے, بیٹھ کے دعا مانگو, رو رو کر کے مانگو, تنہائی میں مانگو اللہ تعالیٰ سے. اب یہ تاخراتیں شروع ہو جائیں گی, لوگ تاخراتوں میں بھی لوگ کس کا انتظار کرتے ہیں؟ دعا کا. امام صاحب نے بڑی اچھی دعا, میں الحدیث مسجد کی بات کر رہا ہوں, کسی دعا بڑی پیاری دعا مانگی جو ہے. بھائی آپ امام صاحب کو چھوڑو انہوں نے کیا دعا مانگی, آپ بیٹھ کے دعا مانگو اللہ تعالیٰ سے طلب کرو دعا مانگو. تو یہ چیزیں جو مزاج بنا اجتماعی دعا کا یہ کب بنا ہے؟ یہ بعد ہی میں بنا ہے, ورنہ اس حدیث میں کہیں یہ چیز ثابت نہیں ہوتی ہے کہ جنازے میں قبر میں دفنانے کے بعد ہم یہ کہیں گے نہیں اجتماعی دعا کا اسے ثبوت ملتا ہے, کہیں یہ چیز ثابت نہیں ہوتی. اگر یہی چیز مطلوب ہوتی جو آج لوگوں میں ہے کہ امام صاحب دعا کریں گے اور ہم آمین کہہ لیں گے ان کی دعا پر یہی کافی ہے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے نہیں ان کو, بلکہ آپ دعا کراتے اور وہ آمین کہہ لیتے, کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. آپ سے بہتر دعا کس کی ہو سکتی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر اور آپ کے ساتھ مل کر کے جو دعا کریں گے اور اس میں ہم آمین کہیں گے, تو آج دنیا کا بڑے سے بڑا ولی بھی کیوں نہ ہو کیا وہ اس سے بہتر نہیں؟ لیکن اس کے باوجود بھی وہ چیزیں نہیں ہیں, کہیں بھی حدیث میں ویسی کوئی چیز نہیں آتی, کوئی صراحت نہیں آتی, اس لیے ہم اس کو صحیح نہیں سمجھتے ہیں کہ یہ دعا ضرور کرنی چاہیے اس موقع پر میت کے لیے, لیکن یہ دعا اجتماعی دعا ہو ہم اس کے قائل نہیں, کیونکہ حدیث کے یہ الفاظ یہ نہیں بتاتے, بلکہ میرے لحاظ سے میں میری جو سمجھ ہے اس کے لحاظ سے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ حدیث کے الفاظ یہ بتا رہے ہیں کہ اجتماعی دعا نہیں ہوئی تھی, ورنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں تھی. یہ جو ہے سمجھ میں ہمیں بات آتی ہے. جو جی وہ سب بھی وہی مسائل ہیں جو آمین کہنے کے بھی, یعنی اس کو بعض لوگ جو اس پر بھی لیتے ہیں کہ جب سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں سورہ فاتحہ کے بعد آمین کہنے, لیکن سورہ فاتحہ میں بھی بعض اہل علم اس کے قائل ہیں کہ وہ آمین صرف امام صاحب کے کہنے کی بات ہے, یعنی شیخ البانی رحمۃ اللہ بھی اس سے قائل ہے, آپ کو سنا ہوا کبھی کہ مقتدی پیچھے والوں کو آمین کہنے کا یعنی زور سے وہ مطلب جو ہے زور سے ان کی بات جو ہے وہ زور سے کہنے کی ہے, صرف آمین کہنے کی نہیں پیچھے والوں کا زور سے آمین کہنے کا, وہ کہتے ہیں کہ کہیں کسی لفظ میں کسی روایت میں ثابت نہیں ہے, لیکن صرف آمین کہنا یہ تو ہے حدیث میں کہ جب امام کہتا ہے وللضالین تو تم آمین کہو. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اسی سے وہ لیتے ہیں کہ یہ زور سے ہونی چاہیے, وہ اس نے باب باندھتے ہیں صحیح بخاری میں اور اسی حدیث سے کہ جو کہا گیا کہو تو کہنے میں کیا آنا چاہیے, زور سے آنا چاہیے, وہ دلیل لیتے ہیں اسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ.
लेकिन शेख अल्बानी उसको नहीं तस्लीम करते कि कहने से वो बात साबित नहीं होती और उसके कायल नहीं है वो कि पीछे वाले जोर से आ गए। यानी ये किसमें की बात कह रहा हूं मैं, सूरह फातिहा में भी जो आमीन आमीन कहने की बात है, लेकिन ये जोर से जो आमीन कहने की बात उसमें भी बात नहीं आती है उसकी। तो ये तो किसकी बात आ रही है, जो कुनूत नाजिला या जो कह लीजिए अभी वो कुनूत वितर में पढ़ते हैं, हालांकि वो तो कुनूत वितर में पढ़ने का उतनी लंबी दुआएं करने का कहीं नहीं आता है, लेकिन पढ़ते हैं और सब आमीन कहते हैं। अगर ये आहिस्ता भी मसला होता उनका तब भी ये जो परेशानी है मैंने आपसे कहा कि जहां आमीन नहीं कहना चाहिए वहां भी आमीन कह जाते हैं तो मसला भी नहीं होता था। और एक साहब ने बाकायदा एक वो किया पोस्ट किया वो कि जहां इस तरह का लफ्ज सुने तो वहां आप आमीन कहें बोल करके। वो भाई उतना कहां वो पीछे वाला जो है वो करेगा, आपके ये लिख लेने से कह देने से हो जाएगा वो, आप क्यों खामखा इसको रिवाज दे रहे हैं कि वो आमीन कहे। अरे उसको ही खत्म करवाइए, क्यों इस चीज को आप अहमियत दे रहे हैं कि वो जो है लोग दूसरों की दुआओं पर आमीन कहने को ज्यादा अहमियत दें और खुद दुआ ना करें। खुद दुआ करें पूरी रात और रात का हिस्सा जो है उसके लिए करें। हम इज्तिमाई इबादत के लिए ही आज ज्यादा जोर देते, हालांकि उनका भी कहीं सबूत नहीं है। मैंने वही कहा कि हम तबलीगी जमात पर एतराज करते हैं, दूसरों पर एतराज करते हैं कि इसका सबूत नहीं और ये करते हैं ये भी दाते हैं, लेकिन आज हम भी क्या इज्तिमाई बहुत सारी चीजें अभी ताखरा जो है बाद से शुरू होगी तो आप अक्सर मस्जिदों में देखेंगे, बल्कि अक्सर का लफ्ज ना इस्तेमाल करूं तो सारी मस्जिदों में मैं कहूं तो सारी मस्जिदों में देखेंगे लोग तकरीरें करेंगे, सब बैठ के सुनेंगे रात को जागने में। अगर आप देखें तो इसका भी कहीं सबूत नहीं, कहीं भी किसी रिवायत में ये नहीं आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस दिन तकरीर करते थे और सहाबा या फिर सहाबा जो है तकरीर करते थे बाद में अबू बकर उमर जो भी खुलफा गुजरे वो तकरीर करते थे और लोग बैठे सुनते थे, कहीं भी किसी रिवायत में जिक्र नहीं। जो जिक्र आता है सिर्फ इतना आता है कि आप खुद भी जागते थे और घर वालों को भी जगाते थे, लेकिन आप बैठ के दुआ करते थे घर वाले आमीन बोलते थे, कहीं भी ये नहीं आता। इस तरह की चीज कहीं भी नहीं आती, वहां हम नहीं पूछते कि इसमें ये साबित नहीं है। तबलीगी जमात वालों से तो हम पूछ लेते हैं, लेकिन हम में जो लोग ये कर रहे हैं हम उनसे नहीं पूछ पाते हैं कि ये साबित है या नहीं। हरज क्या, यहाँ क्या कहते हैं हरज क्या, क्यों हरज नहीं है भाई, वहां हरज है यहां हरज नहीं है, तो वो लोग करते हैं तो उसमें हरज क्या है। अगर वो अपने इज्तिमा में आखिर में दुआ करते हैं तो फिर उसमें हरज क्या है, दुआ करने में क्या हरज है। अब क्यों वहां हरज कहते हैं और यहां जब होता है तो हरज नहीं कहते। थोड़ा और ये थोड़ा रह गया है तो इसको मैं पूरा कर लेता हूं, ये तखीर है लंबी। इन इज्तिमाई इबादत ही का से मेन क्या है वो मसला, तकरीरें करना उसमें भी घंटों जो है वही सुनने में लोग पूरी रात गुजार देते हैं। बैठे कुरान की तिलावत करो, थोड़ा सा ही पढ़ो। सहाबा के दौर में तो वही होता था, अल्लाह के रसूल सल्लम ने तो ऐसे ही रात जाग किए, या तो खुद नमाज पढ़ते रहे हैं या कुरान की तिलावत या अल्लाह ताला से दुआएं करते रहे हैं, जिक्र अस्कार करते रहे। ये किसको नहीं आता है, हमें से हर किसी को आता है। ये तकरीरें तो साल भर सुनते रहते हैं, कौन से ऐसे मौके हैं जहां लोग तकरीरें। आज तो अल्लाह के रसूल साहब के जमाने के मुकाबले में तो आज तकरीरें बहुत हो गई हैं, पूरे दिन दिन की तकरीरें होती हैं। अभी आज जो है इतवार का दिन है ना, कितनी जगह प्रोग्राम होगा, होगा या नहीं होगा दिन में। अब रात को भी जरूरी है कि आप तकरीरें ही सुने बैठ करके, और कौन सी बातें, वही बातें जो दसियों मरतबा सुन चुके होते हैं वही सुनते हैं बैठ करके। छोड़ दें लोग अल्लाह अकबर सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ही पढ़े तो ना जाने कितने दरख्त लग जाएंगे जन्नत में उनके लिए। कितना उतना तो हर कोई कर सकता है ना मेरे भाई, चीजें तो हो सकती है ना। तो मैं वही कह रहा हूँ, सोचना चाहिए इस पहलू से, करना चाहिए ये मामला कि हम कोशिश ये करें कि लोग इनफरादी तौर पर इबादत करने की आदत डालें, दुआएं करने की आदत डालें, लोगों को ये बताएं, लोगों को ये समझाएं, करें ये काम जो है, कब बेड़ा उठाएंगे तो इस्लाह होगी,
वरना जब तक चल रहा है कोई हर्ज नहीं, क्या फर्क पड़ता है, क्या हर्ज है, जब तक ऐसे चलता रहता है मामला चलता रहेगा वैसे ही जो है। नहीं, जब ये हम शुरू करेंगे इस्लाह की कोशिश, किसी एक मस्जिद से भी शुरू हो जाए तो मैं समझता हूँ कि फिर दूसरी मस्जिदों में भी इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता वो चीज होगी और वो चीज खत्म होगी। लोगों को छोड़ेंगे, इनफरादी तौर पर लोग इबादत करें बैठ करके। कभी ये मसला आता है, हमारे भाई लोग ये कहते हैं कि नहीं, अब जब हम उनको छोड़ देंगे तो जा करके सो जाएंगे अकेले। चलो ठीक है, अगर आप इसके लिहाज से कहते हो तो मैं ये कह सकता हूँ कि चलो ठीक है, घर में रहेंगे अकेले तो सो जाएंगे, मस्जिदी में बैठ लो। एक आदमी वहां बैठा है, एक आदमी वहां बैठा है, एक आदमी वहां बैठा है, क्या मस्जिद में बैठ करके लोग नहीं कर सकते? घर में अगर बैठ के करता है तो और अफजल है, मैं कहता हूँ। क्यों? तो उसमें रियाकारी से आदमी और दूर हो जाता है। ये नफिल इबादत हैं और जितना आदमी लोगों की निगाहों से बच करके करेगा उतना अच्छा है। लेकिन अगर कोई ये कहता है कि नहीं मैं अकेले हो जाऊंगा तो सो जाऊंगा, और उसके लिए वो आता है कि जो है लोगों के पास आकर के, जैसे और लोग भी हैं और मस्जिद में लोग हैं और सब लोग इबादत कर रहे हैं, तो मैं इसमें कुछ भी नहीं कर रहा, नहीं चलो। लेकिन वो इज्तिमाई शक्ल उसकी बनाना, उसमें बहरहाल एक आदमी वहां दुआ कर रहा है, कोई कहीं दुआ कर रहा है, कोई बात नहीं, करें अल्लाह के घर में, अल्लाह के घर को आबाद रखें, मसला नहीं है कोई इसमें। लेकिन इससे अफजल बहरहाल क्या है? घर है। घर में अगर घर के लोगों को भी सबको जगा देंगे जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जगा देते थे, तो मैं समझता हूं कि घर में भी वो इज्तिमाई शक्ल यानी इस तरह से बन जाएगा मामला कि अकेले हैं तो सो जाएंगे, उतना डर जो है नहीं रह जाएगा घर में भी। लेकिन फिर भी चूंकि एहतिकाफ में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद ही में होते थे, मस्जिद में बहुत सारे लोग एहतिकाफ में बैठेंगे, एहतिकाफ में होते हैं वो लोग, तो मस्जिद ही में जिक्र अज़कार में मशगूल होंगे, तिलावत में मशगूल होंगे, इबादत में मशगूल होंगे। और भी लोग जिनको डर है कि हम घर में सो जाएंगे मस्जिद में हो, तो मैं समझता हूं इसमें कोई, लेकिन अलग अलग इबादत करने की आदत डलवाएं लोगों से, मस्जिदों में इसका एहतमाम करवाया जाए लोगों से, ये चीज हो। और ये जो इज्तिमाई शक्ल जो हो जाती है उससे दूर करें लोगों को आहिस्ता आहिस्ता कि नहीं, जमात में इज्तिमाइयत इज्तिमाइयत मतलूब है। यहां तक का अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अगर जमात में नमाज हो रही है तो कोई पीछे, चाहे वो पढ़ चुका हो या कोई और नमाज पढ़ना चाह रहा हो, फिर भी नमाज नहीं पढ़े। यानी अगर कोई आया अभी तरावी की नमाज हो रही, जमात है ये, और उसने ईशा की नमाज नहीं पढ़ी तो किस में पढ़ लेगा? वो तरावी में पढ़ लेगा, लेकिन अलग से नहीं पढ़ा होगा। वो इज्तिमाइयत वहां मकसूद है। ये जो नमाज की जमात है उसमें इज्तिमाइयत ही मकसूद है, और इतनी मकसूद है कि अगर कोई पढ़ भी लिया है तो कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि वो भी शामिल हो जाएगा, वो नमाज उसकी नफिल हो जाएगी, लेकिन अलग बैठेगा नहीं। लेकिन ये हम देखते हैं यहाँ इज्तिमाइयत नहीं देख नजर आती है कि जब भी मैं मस्जिद को जाता हूं तो पीछे तरावी चलती रहती है और पीछे कुछ लोग पढ़ते रहते। यहाँ वो इज्तिमाइयत जो होनी चाहिए थी वो नजर नहीं आती, वो जमात। अगर इमाम साहब मस्जिद में नमाज पढ़ा रहे हैं तो ये सिर्फ फर्ज नमाज की बात नहीं, याद रखिए कोई भी नमाज पढ़ा रहे हैं तो कोई अलग से नमाज नहीं पढ़ेगा, उसको पढ़नी है, जो नमाज भी पढ़नी है उसमें शामिल होकर के पढ़ लेगा। वहां इज्तिमाइयत मकसूद है, इमाम के पीछे पर जो है नमाज पढ़े, इज्तिमाइयत मकसूद है वहां पर। लेकिन जहां इनफिरादी दुआ होनी चाहिए मकसूद है वो कि दुआएं, नमाज के सलाम फेरने के बाद हर आदमी दुआ करता है, कितने उसमें जो अस्कार है वो दुआ के ही हैं, दुआ के अल्फाज है, हर आदमी पढ़ता है नहीं पढ़ता है। सजदे में हमको जो दुआ सिखाई गई है, एक तो सिर्फ जिक्र है सुभान रब्बिल आला, लेकिन बस दुआएं भी है, वो दुआ हर आदमी पढ़ता है नहीं पढ़ता है नमाज, वो दुआ पढ़े। हम दुआ इस्तिफ्ता पढ़ते हैं, हर आदमी पढ़ता है या इमाम साहब की दुआ पर हम आमीन कहते हैं, पढ़ता है। जहां हमने लोगों को आदत डलवाई लोग पढ़ते हैं वो दुआएं, ऐसे ही लोगों को ये आदत डलवाएं, ताकीद करें कि लोग इनफिरादी तौर पर दुआएं करने के भी अज़कार के भी आदत उनके अंदर बन जाए। वरना इज्तिमाई शक्ल में सिर्फ अज़कार की वजह से अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने
लोगों पर इनकार किया था। वो कोई गलत चीज नहीं कर रहे थे, लेकिन वो जिक्र ही था, लेकिन कैसे था वो, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में इज्तिमाई शक्ल में वो अस्कार की बात नहीं थी, और ये लोग शुरू किए तो उन्होंने इनकार किया उसका। तो जहां इज्तिमाई तौर पर कोई चीज नहीं आई है, वहां बेहतर यही है कि हम बचें और इनफरादी तौर पर हम अल्लाह ताला से दुआएं करें, मांगें, वो सबसे बेहतर शक्ल है, बेहतर चीज है। और इस रात को जिसे हम लैलतुल कद्र कहते हैं, सिर्फ तकरीरों की नजर नहीं कर देना चाहिए कि तकरीरें लोग करते रहें, सुनते रहें और पूरी रात यही मामला रहे, एक आदमी आए तकरीर करे और फिर उसके बाद हो गया दूसरा, और लोग कुछ लोग बैठे हैं, कुछ लोग बाहर गए, फिर अंदर आए, फिर बाहर गए अंदर, और इस तरीके से जाग कर रात गुजार देते हैं। तो जागना मकसूद नहीं है, जागना मकसूद नहीं, मकसूद क्या है, इबादत है। और इस इबादत में कुरान की तिलावत हम समझते हैं कि सबसे अहम है, कि सलफ के बारे में यह चीज आती है कि वो और दिनों में अगर कुरान 3 दिन में 7 दिन में खत्म करते थे तो रमजान में यह आता है कि एक एक दिन में भी कुरान खत्म करते। तो जाहिर सी बात है कि इन रातों में भी वो कुरान की तिलावत करते रहे होंगे, बैठ कर इबादत में मशगूल रहते रहे होंगे। करें बैठ करके, लोगों को ये बताएं भाई ये करना है, बैठे कुरान, अब तर्जमे वाला लेकर के भी बैठ करके अगर आप उस पर तदब्बुर करते हैं तो वो भी उसमें आता है। कभी आदमी थक जाता है, नमाज पढ़ रहा था थक गया, अब पूरी रात तो नमाज ही नहीं पढ़ सकता आज के दौर में खास तरीके से, बैठ गया कुरान लेकर के बैठ, तिलावत कर रहा है जोर जोर से, उसमें भी बहुत देर तक नहीं कर सकता क्योंकि जबान भी थक जाएगी। तो बैठे कुरान, उसके मानी है, उस पर गौर करता रहा, उसमें भी ये हो गया, बैठे तस्बीह बयान, अल्लाह सुभानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, सारी चीजें। लैलतुल कद्र में जब आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने ये कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर हमको लैलतुल कद्र मिले तो हम क्या करें, तो आपने छोटी सी दुआ बताई, आपने दुआ बताई या नहीं बताई, आपने ये कहा कि मैं जब दुआएं करता हूं तो आमीन कह लिया करो, मेरी दुआ पर हो जाएगा तुम्हारे लिए, उनके साथ बैठ करके आप इबादत करते थे, या वो अपनी इबादत करती थी अल्लाह के रसूल और अपनी इबादत करते थे, शक्ल तो यही थी उस जमाने में, क्यों हम उसको छोड़ना चाहते हैं, क्यों ये चीजें हो रही हैं। बहरहाल वो बातें इज्तिमाई इसकी इस पर आ गई, और ये जनाजे में इज्तिमाई जो दुआ का मसला था उसी में ये चीज भी आ गई, जिमनन आई है, और हम समझते हैं कि बेहतर यही है कि हमें इस पर गौर करना चाहिए। और मस्जिदों में जो एक शक्ल है, जो इस वक्त हमारी मस्जिद में भी वो चीज़ पाई जा रही है, हिंदुस्तान के बाज़ इलाकों में ही है, ये हर इलाके में नहीं है, जैसे मैं जहाँ का रहने वाला हूँ असल में वहाँ नहीं है, ये आखरात में कोई तकरीर कोई चीज़ नहीं होती, हर आदमी अपना बैठ कर कोई कुरान पढ़ रहा है, कोई जो है तस्बीह पढ़ रहा है, कोई जो है तिलावत कर रहा है, ऐसे ही लोगों की जो है वो होती है इबादत, जो है कहीं कोई तकरीर वगैरह नहीं होती है। लेकिन यहाँ पर सबसे ज्यादा ये चीज, हाँ किसकी मस्जिद में पाई जाती है, हाँ सबसे ज्यादा ये, हाँ हाँ नहीं असल ऐसा भी नहीं है, मतलब उतना भी नहीं है, ये चीज सबसे ज्यादा जो है बरेलवी मस्जिदों में पाई जाती है, जो हमारा ये है जो हमने देखा है उसके लिहाज से बोल रहा हूँ, अब यहाँ का पूरे तरीके से मुझे नहीं मालूम, हाँ वही उनके यहाँ सबसे ज्यादा, उनके यहाँ पूरा वही तकरीर ही चलती रहेगी, नहीं वही मैं कह रहा हूँ कि वो जो करते हैं रात को सिर्फ क्या करते हैं, लोग सिर्फ सुनते रहते हैं, उनके यहाँ सिर्फ वही रहता है, इसीलिए लोग बाद लोग कहते हैं सुन्नी मुसलमान, इसीलिए कहते हैं कि वो सिर्फ क्या करते हैं सुनते हैं, उनको कुछ और करना नहीं होता, उनके यहाँ वो चीज है, वो ज्यादा उनके यहाँ वो चीज थी, वो हमने दिखाई जो कि लोग सिर्फ तकरीर, यानी कल अभी परसों जुमा जुमे का खुतबा हुआ, उसके पहले फजर के बाद जो है लंबा दर्स, आवाजें जो है आती रहती हैं घरों तक, जो हमारे घर के करीब एक मस्जिद है, फिर असर के बाद देखो तो भी जो है चल रहा है, लोग क्या करते हैं सिर्फ सुनते रहते हैं, वो भी ज्यादातर किस्से कहानियां ही उसमें वो बयान करते रहते हैं और लोग सिर्फ उसको सुनते रहते हैं, ये चीज जो है हो गई है, उनके यहाँ ये चीज पहले मशहूर थी कि उनके यहाँ हुआ है, तो वो होते होते कहाँ आ गई, हमारे यहाँ भी जो है वो चीज लोगों के जहनों में वो चीजें आ गई कि लोग सिर्फ जो है ये चाहते हैं कि हम सुने,
सुनना चाहते तकरीरें बयान यहाँ तक कि अब एक आदमी से तो इतना जो है वक्त है वो नहीं हो पाएगा, तो दो आदमी तीन आदमी चार आदमी उलमा सारे के सारे हायर किए जाते हैं उसमें जो है, और फोन आते रहते हैं कि जो है आप आ जाइए फुला मस्जिद में, आप आ जाइए फुला मस्जिद में, क्या जो है उसके लिए अजीब लगता है। नहीं, जो दूसरे दिनों में ही जो दुरूस हो रहे हैं वो खुद ही इतने ज्यादा हो चुके होते हैं, यहाँ कोई इल्मी मसला भी नहीं हो सकता, क्योंकि आम तो नस पूरे रहते हैं, आप कहाँ जो है उसमें इल्मी मसला कोई बयान करेंगे, सबकी समझ के लिहाज से नहीं। जो दुरूस इल्मी होते हैं वो अलग होते हैं, अलग अंदाज के होते हैं, जो पूरी पब्लिक के होते हैं जैसे जुमे के खुतबे होते हैं वो अलग अंदाज है, जुमे के खुतबे इल्मी नहीं होते, वो नसीहत का पहलू उसमें ज्यादा होता है और नसीहत का पहलू होना भी चाहिए उसके अंदर, तो वो चीज अलग होती है और इल्मी दुरुस्त अलग होते हैं। इल्मी दुरुस्त इल्म की इतनी चीजें हैं कि हम सिर्फ लैलतुल कद्र ही कि आदमी पूरी रात पूरी जिंदगी लगाता है तब भी पूरा इल्म हासिल नहीं हो पाता है, वो एक अलग चीज है। लेकिन ये जो बयानात होते हैं वो तो उस तरह के नहीं होते, उस चीजें तो नहीं होती हैं। तो ये चीजें सोचने की हैं, संजीदगी से हमें सोचना चाहिए। बड़ा लोग बातें चूंकि रमजान का महीना था वो शुरू होने वाला है इसलिए मैंने जिक्र कर दिया, अगर कुछ ज्यादा कह गया हो तो माफ कर दीजिएगा, लोगों को तकलीफ हुई हो तो जो भी सुने अगर उनको तकलीफ हो तो माफ कर दे हमको, लेकिन चीजें देखते हैं हमको चूंकि वो चीज सही नहीं लगती है इसलिए हम बयान कर देते हैं, कहीं मौका देखते हैं तो बयान कर देते हैं। हम चाहते हैं कि ये चीज आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाए तो बहुत अच्छा है। जो जी अभी सवाल हो तो आप सवाल कर सकते हैं, मैं असल आज का दर्स इसी पर रखना चाहता हूँ, क्योंकि आइंदा हफ्ते दर्स नहीं है, फिर रमजान के बाद ही दर्स होगा, तो आप सवाल कर सकते हैं। जी जी इज्तिमाई दुआ कबूल होने का, इसी तरीके से इनफरादी दुआ कबूल होने का, सारी चीजें बराबर। हर वो दुआ जो जो दिल से होती है वो कबूल होती, हर वो दुआ जिसमें आदमी दुआ करने वाला समझता है कि मैं क्या दुआ मांग रहा हूं अल्लाह ताला से, वो दुआ कबूल होती है। और सबसे ज्यादा दुआ मजलूम की कबूल होती है। अगर आप कुनूते नाजिला पढ़ते हैं मजलूम है तो मजलूम की कबूल होती है, मजलूम की दुआ सबसे ज्यादा कबूल होती है, अल्लाह ताला की रद्द नहीं की जाती। ये जो मसला असल में इज्तिमाई दुआ का जो जहन में लोगों के है वो क्या है, मैंने आपसे कहा कि इसमें पूरा पूरी पब्लिक बड़े बहुत बड़ा मजमा है, इतने बड़े इतनी मजमा होने से उसमें हर तरह के लोग होते हैं, बहुत ही नेक किस्म के लोग भी होते हैं, और लोगों का तस्वीर है कि हम बुरे हैं वो नेक हैं और नेक लोगों की दुआएं अल्लाह ताला कबूल फरमाता है, तो उनके तुफैल में हमारी दुआ भी कबूल फरमा लेगा, असल वो तस्वीर होता है, असल कहीं ना कहीं वो चीज़ है जहन में, हालांकि वो गलत तस्वीर है ना, किसी के तुफैल में अल्लाह ताला किसी की दुआ कबूल नहीं करता है, बल्कि मांगने वाले के मांगने के अंदाज को देखता है और कैसे वो अल्लाह ताला से मांग रहा है उसको देखता है, कैसे दिल से उसकी दुआ निकलती है उसको देखता है, दिल से जो बात निकलती है असर रखती है पर नहीं ताकते परवाज मगर रखती है, यानी उसमें यही है कहने का शायर का मतलब कि ये असर करती है ऊपर आसमान का जो है सीना चूरते हुए अल्लाह ताला की यहाँ पहुंचती है, चाहे आदमी अकेला ही हो तन्हाई में आपके ऊपर अगर किसी ने जुल्म किया है और आप बद्दुआ करना चाहते कीजिए बद्दुआ उसके लिए रो करके जो है देखिए कैसे वो दुआ कबूल होती है, अकेले कीजिए आपकी जरूरत है मांगिए रो रो करके अल्लाह ताला से देखिए कैसे अल्लाह ताला कबूल फरमाते, आंसू निकलेगा अगर तन्हाई में तो इस आंसू की बड़ी कीमत होगी जब तन्हाई में निकलेगा, और यही आंसू अगर हाँ इमाम साहब ने रोते हुए किया तो हम भी, तो वो अलग है मेरे भाइयों, वो तो पता भी नहीं होता कि इमाम साहब क्यों रो रहे हो आप, वो तो पता भी नहीं होता, वो अलग है। हदीस में आता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वरजुलुन ज़कर अल्लाह खालियन फफाज़त ऐनाहु, ऐसा आदमी जिसने तन्हाई में अल्लाह का जिक्र किया और उसकी आंखें भर आई, ये ऐसी आंख है कि जहन्नम की आग इसको नहीं छुएगी, जो ये चीज है तन्हाई में कीजिए,
और क्यों हमने समझा कि गुनाहगार आदमी की दुआ अल्लाह ताला कबूल नहीं करता, हमने ये समझ लिया सर। हालांकि बात ऐसी नहीं, अगर ये गुनाहगार आदमी अपने गुनाहों पर पशिमान हो करके अल्लाह से तौबा करते हुए रोते हुए के दुआ करेगा तो याद रखिए उस नेक आदमी की दुआ से कहीं बेहतर होगी, जो बहुत नेक तो है लेकिन अपनी गलती पर उसको वो पशिमानी नहीं जो इसको है। इसी तरह से आप ये समझें कि आप नेक नहीं और मैं नेक हूं, मैं मान लीजिए कि मैं इमाम हूं थोड़ी देर के लिए और मैं नेक हूं और आपने समझा कि आप नेक नहीं, ये गलती है। ऐसा हो सकता है कि आप इमाम साहब से ज्यादा नेक हो। तकवा ये किसी आलिम या किसी इमाम की जागीर नहीं है कि कोई इमाम या आलिम हो गया तो वो क्या है मुत्तकी है और कोई नहीं है तो वो मुत्तकी नहीं, नहीं मेरे भाई ऐसा भी नहीं है कुछ भी। ये तो जिसके दिल में भी तकवा अल्लाह ताला डाल देता है, अल्लाह ताला की का करम है या फजल है और किसी को भी मिलता है, हर मोमिन बंदा उसको सोचना चाहिए। फिर भी अगर नहीं भी है तो अल्लाह ताला से दुआ, एक आदमी अगर 100 कत्ल करके भी अल्लाह ताला से दुआ करता है तो भी नाकार बंदा, अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल करता है, बस सिर्फ इतना है कि अपने गुनाह पर पशिमान होकर के दुआ करता है, नादिम होकर के दुआ करता है, तौबा करता है, अल्लाह ताला उसकी तौबा कबूल फरमाएगा। कुरान में जहां इसका जिक्र है देखिए कुल या इबादी, अल्लाह के रसूल सल्लम से कहा गया कि कुल या इबादी अल्लदीन असरफु अला अनफुसिहिम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाहा यग़फिरु ज़ुनूबा जमीअन, कि ऐ मेरे आप कह दीजिए, अल्लाह के रसूल ने कहा आप कह दीजिए कि ऐ मेरे बंदो, ऐ मेरे बंदो। इसमें मुफस्सिरीन लिखते हैं कि अल्लाह ताला ने कहा क्या कहा मेरे बंदो, उसके बाद कहता है अल्लदीन असरफु, जिन्होंने अपने नफ्सों पर बड़ा जुल्म किया है, गुनाह में बड़ा इसराफ किया। अगर उर्दू में कहना हो तो हम कहेंगे सर से पैर तक गुनाहों में डूबे हुए। तो मुफस्सिर ने कहा इन बंदों को भी अल्लाह ताला क्या कह रहा है मेरे बंदो। कितना भी आदमी गुनाहगार हो बंदा किसका है, उसको मांगने दो अल्लाह ताला से, अगर फिर भी नहीं मांगता है शर्माता है कि दूसरा कोई उसके लिए दुआ करेगा तो अल्लाह ताला को तो ये चीज पसंद नहीं है, अल्लाह ताला को तो ये पसंद है कि यही बंदा मांगे अल्लाह ताला से। कहा कि ला तकना तो मेरे रहमत, अल्लाह के रहमत से मायूस ना हो, इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूबा जमीअन, बेशक अल्लाह तमाम गुनाहों को माफ कर देगा। मांगो कितना भी आदमी गुनाहगार हो लेकिन जब रो करके अल्लाह ताला से मांगेगा तो याद रखिए कि अल्लाह ताला को अपने इस बंदे पर इतनी खुशी होती है, इतना राजी हो जाता है उससे कि मिसाल देके फरमाया पूरी कर दीजिए बात, असल में बार बार तकरीरों में सुनते रहते हैं। हाँ जैसे किसी बंदे अल्लाह के बंदे का ऊंट पर सामान हो, कहीं ऐसे रास्ते में जहां ऊंट पर सामान जो है वही खाने पीने का, लेकिन वो ऊंट गुम हो जाता है, अब जिंदगी की उम्मीद खत्म हो जाती है और ये सोचता है कि बस अब तो अल्लाह ताला के यहाँ जाना है, सोता है और फिर उठता है तो उसको ऊंट मिल जाता है, कितना खुश होगा। असल में हम लोग इस मिसाल को नहीं समझ सकते क्योंकि हम लोग उस दौर में नहीं रहे, गुजरे नहीं है। उस आदमी को जो वाकई कितनी खुशी होगी कि खुशी में अब जब दुआ भी करता है तो क्या करता है, हाँ अंत अब्दी वाना रब्बू का उल्टे कह देता है, ये कहने के बाद अंत रब्बी वाना अब्दू का, फिर भी अल्लाह ताला इस बंदे से खुश होता है क्योंकि उसके दिल से दुआ निकलती है, जबान से अगरचे की गलती हो गई लेकिन दिल से उसकी दुआ निकली हुई, अल्लाह ताला को पसंद है। क्यों हमने सोचा अगर हमसे गलती भी होती है मेरे भाइयों मांगने में टूटी फूटी जबान में अपने मांगे तो अल्लाह ताला को ये ज्यादा पसंद है कि वो हमारे दिल से निकलेगी दुआ और अल्लाह ताला की यहाँ कबूल होगी वो दुआ। मुझे यकीन है कि वो दुआ उससे कहीं ज्यादा कबूल होगी जो दुआ हम इज्तिमाई शक्ल में मांगते।
जी कोई सवाल हो तो अभी आप कर सकते हैं। रोजे और जकात से मुतालिक भी सवाल। हाँ जी हाँ वही हुआ, असल में वहीं से शुरू हुआ। मैं वही ना कहा आपसे कि अभी जहां भी हो रहा है सब असल वहीं से शुरू हुई है, ये सारी चीज वहीं से शुरू हुई और इसीलिए यहां कोई सवाल नहीं करता, कोई नहीं पूछता कि हाँ भाई इतनी लंबी दुआ कभी मांगी थी क्या अल्लाह के रसूल, वहां कोई सवाल नहीं करता। यहां तक कि बाज लोग ये भी समझते हैं नहीं वही दुआ याद किए हुए, ये जो आप हिंदुस्तान में अइम्मा भी दुआ मांगते हैं कौन सी मांग रहे हैं, वही दुआ कैसेट में चलती रहती थी बाद में लोगों ने उसको याद किया वैसे ही और बिल्कुल वही दुआ। क्या ऐसा साबित है कहीं भी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दुआ है वो तो दुआ साबित है, वही दुआ मांगेंगे, लेकिन उसके अलावा किसी शख्स ने कोई दुआ मांगा तो हम वही दुआ पाबंदी करें मांगने की? ये खुद अपने आप में एक सवाल है ये चीज। लेकिन अब चल रहा है, कोई उसके ऊपर सवाल करने वाला नहीं, पूछने वाला नहीं कि भाई ये कहां साबित है। अब वो इमाम साहब को वो दुआ अच्छी लगी, उन्होंने मांगे ठीक है, लेकिन अब आप भी वही दुआ मांगो, ये चीज तो सिर्फ किसके लिए है? अल्लाह के रसूल सल्लम के लिए है कि आपने जो दुआ कही है कि ये दुआ मांगो, ये आपने मांगी है तो हम उसी दुआ की पाबंदी करें। अलग पढ़ा बेहतर जी जी हाँ जी हाँ। अब रोजा वहां से शुरू किया है, बड़ा मसला होगा अगर आप केरला में जाकर के ईद कर लेंगे तो मसला खत्म हो जाएगा और जो है इंशाल्लाह वो परेशानी नहीं रहेगी, समझ रहे हैं ना, अगर वहां जाकर के ईद कर लेंगे तो वो परेशानी नहीं रहेगी, क्योंकि केरला में भी रोजा शुरू हुआ है उसी के लिहाज से, तो उनका भी शुरू हुआ है उसी लिहाज से, तो कोई मसला नहीं आएगा। अगर वैसा नहीं है, मैं तो ऐसे कह दिया वो थोड़ा, लेकिन अगर यहाँ है और तो मसला बता देता हूँ आप लोगों को उसमें, अगर यहाँ है अगर 30 रोजे होते हैं तब भी कोई मसला नहीं होगा, अगर आपके 30 हो जाते हैं और यहाँ के 29 होते हैं तो कोई मसला नहीं है। आपने जब मुसलमानों ने रोजा, चूंकि हदीस में यह आता है कि जिस दिन लोग रोजा रखते हैं उस दिन और जिस दिन इफ्तार करते हैं उस दिन इफ्तार करना, तो जहां लोगों ने जब थे लोगों के साथ आपने रोजा रखना शुरू किया, यहां लोगों के साथ आप क्या कर लेंगे, रोजा जो है खत्म होगा आपका, आप ईद की नमाज पढ़ लेंगे, तो वो परेशानी आपको नहीं आएगी। परेशानी कब आएगी, जब यहां 30 का होगा तो 31 तो रोजे नहीं है, 31 रोजे नहीं है। और एक परेशानी और होती है जब उल्टा होता है मामला, यानी रोजा यहाँ शुरू किया और सऊदी में जाके ईद करते हैं तो 28 में मसला आ जाता है, तो उनको एक परेशानी आती है। यहाँ एक दूसरी जो परेशानी आती है वो क्या है, 31 वाली, और वहां 28 वाली परेशानी आती है। अभी तो मैं समझता हूँ कि अगर जो लोग हिंदुस्तान में भी रहते हैं और केरला के रहने वाले हैं या वो इलाके जहाँ पर लोग एक दिन पहले से रोजा रखते हैं और उन्होंने चांद देखा है बाकायदा, यानी चांद देख के रखते हैं, ऐसा नहीं कि बगैर देखे रख रहे हैं किसी के सुन करके, चांद देख के रख रहे हैं उन लोगों और उनका सही है। तो हमारे बाद साथी जो केरला के रहने वाले हैं और बेंगलुरु में रहते हैं, तो उनका सवाल उस दिन आया था ये असल, इसीलिए मैं सोचा कि बयान कर दूं। उन्होंने कहा हमारा पहले से तय है कि हमारी ईद केरला में होगी और हम यहाँ पर जब हों, और 29 का अगर मामला 30 का हुआ तो कोई मसला नहीं, केरला में अगर 30 रोजे हुए तो कोई मसला नहीं है, 29 रोजे हो जाते हैं हमारे और हम उनके साथ ईद कर लेंगे तब भी कोई मसला, तो 29 और 30 ही महीना होता है, 28 और 31 तो नहीं होता, तो 28 और 31 में ही मसला आता है ये। तो कहा अगर वो वहां पे 29 की ईद हो गई तो हमारे 28 रोजे होंगे, तो अगर हम रोजा रखे उस दिन और ईद का दिन है तो भी गलत है, और नहीं रखते हैं तो मसला 28 रोजे 28 का महीना नहीं होता। वो सवाल बहरहाल आया था उन्होंने क्या, तो असल में वो चाह रहे थे कि मैं उसी के लिहाज से रोजा रख लूं, उन्हें गया। जब यहाँ कर्नाटक में मंगलूर में भी लोग जो है, यानी वो कर्नाटक का ही ना हिस्सा है मंगलूर,
वहां पर भी लोग कहते हैं चांद देखते हैं वो लोग, पता नहीं अल्लाह वाला मुझे तो पता नहीं, भटकल और ये जो भी साहिली इलाके हैं इनकी खबर पता नहीं क्यों लोग नहीं लेते हैं। मैं अब तक ये नहीं समझ पाया कि क्यों इनकी खबर नहीं लेते हैं बेंगलोर में, कहां की लेते हैं, दिल्ली की लेते हैं, आज तक ये मैं समझ नहीं पाया, जबकि इनको करीब ये है, जितना करीब हो उतनी करीब से आपको खबर लेनी चाहिए। यहाँ कोई मुल्क और इसका मसला तो नहीं है कि उसमें राजधानी का मसला आएगा, ये तो हाँ इस्लाम का मसला है और इसका कि जो है चांद का मसला है। आपके करीब जब चांद नजर आ गया और वहां से आपको खबर आ गई कि वहां चांद नजर आया, वो लोग कह रहे ये नहीं कह रहे हम सऊदी का देख करके, अगर होता तो एक मसला दूसरा आता कि सऊदी के चांद पर आप करेंगे अमल या नहीं करेंगे। यहाँ क्या मसला है कि वो कह रहे हैं हमने चांद देखा है। पहले मैं यही जानता था कि केरला में चांद नजर नहीं आता है, वो सऊदी के लोग फॉलो करते, लेकिन बाद में हमारे साथियों ने बताया नहीं वो चांद नजर आता है बाकायदा, जब उन्होंने चांद देखा है तो उनकी खबर क्यों नहीं ले रहे। आज तक मैं ये समझ में यानी मुझे ये समझ में इतनी सब हदीसें पढ़ी सब कुछ किया लेकिन मुझे आज तक ये समझ में नहीं आया मसला कि इनकी खबर क्यों नहीं लेते, इनकी खबर में खराबी क्या है और दिल्ली वालों की खबर में खूबी क्या है, आज तक मैं तो समझ नहीं पाया। ये एक मसला, तो वो जो है मैं अभी आपकी बात पूरी नहीं हुई, सवाल वही सवाल का जवाब दे रहा हूँ सर, तो मैं चाह रहा हूँ कि पहले ये आपके सवाल का जवाब मुकम्मल हो जाए तो फिर आप दूसरा सवाल कर सकते हैं। ये आपको करना क्या होगा, असल वो करना ये, तो अगर मसला यहाँ पे 30 होता है तब आपको परेशानी आएगी 31 की, अगर 29 होता है तो कोई परेशानी आपको नहीं आएगी। तो अगर 30 का रोजा यहाँ यानी ईद जो है 30 की होती है, 30 रोजे होते हैं तो आप आखिरी दिन रोजा नहीं रखेंगे। एक राय ये है, दो राय है अहले इल्म की, दोनों राय पेश कर रहा हूं आपके सामने। एक राय क्या है कि आखिरी दिन आप रोजा नहीं रखेंगे क्योंकि 31 का महीना तो नहीं होता, तो आपके 31 रोजे कहां से हो जाएंगे, रमजान का रोजा 31 का नहीं हो सकता, 31 रोजे नहीं हो सकते, तो आप उस दिन रोजा नहीं रखेंगे क्योंकि जो आखिरी दिन होगा यहां 30वां रोजा आप नहीं रखेंगे क्योंकि 31 रोजे नहीं होते। एक राय ये है, अलबत्ता ये है कि अब आप अकेले ईद भी नहीं पढ़ सकते क्योंकि ईद इज्तिमाई इबादत है, अकेले ईद कैसे पढ़ेंगे, तो आप एक दिन के बाद लोगों के साथ ईद की नमाज पढ़ लेंगे, ये एक शक्ल ये है। लेकिन बाज़ अहले इल्म कहते हैं कि नहीं वो जो हदीस है यानी ये रोजा उस दिन जिस दिन सब लोग रोजा रखें और जिस दिन सब लोग ईद करें उस दिन ईद, वो जो एक हदीस है उसके यानी माना है उसका ये है जो है, तो उसके लिहाज से वो अल्फाज वो नहीं है माना वो है, उसके लिहाज से बाज लोग कहते हैं अगर 31 पे हो जाए तो कोई बात नहीं, हम उस हदीस पर अमल करते, सबके साथ हमने रोजा भी रखा और सबके साथ ईद भी की, तो चाहे वो रोजा 28 हो चाहे 29 हो, दोनों में 28 हो या 31 हो, यानी कोई सऊदी भी गया और 28 रोजे हुए थे तब भी वो ईद मना लेगा, मसला खत्म हो गया उसका और उसने पूरे रमजान का रोजा रख लिया, अगर चूंकि रोजे 28 ही उसको बाद में रखने की जरूरत नहीं है, और यहाँ 31 हो जाए तो भी कोई हर्ज नहीं। एक राय अहले इल्म की ये है, हमारे साथ एक मरतबा ये 28 वाला पेश आया था तो उस वक्त बाज अहले इल्म ने सऊदी में ये बात कही थी, यानी खुद मेरे सामने कही थी, यानी खुद मुझे भी ये मसला पेश आया था एक मरतबा 28 वाला कि हम यहाँ से रखना शुरू किए थे और सऊदी गए, ईद हमने वहाँ हरम में जो है हमारी ईद की नमाज हुई, तो ईद की नमाज तो पढ़ना जरूरी है, उस दिन हम रोजा नहीं रख सकते क्योंकि ईद के दिन रोजा रखना हराम है। तो अब ये कि आपका आपने जो है सबके साथ रखना शुरू किया, बीच में आपने कोई छोड़ा नहीं है, तो बाज अहले इल्म जो वहां कहते हैं मक्के के, उन्होंने यही कहा कि आप मदीने में, वो बात असल में मसला मदीने में उठाया गया था, तो उन्होंने कहा नहीं आपको रोजा रखने की जरूरत नहीं, जबकि हिंदुस्तान के अक्सर अहले इल्म की राय यही रही है कि वो एक दिन बाद में रोजा रखेगा क्योंकि 28 का महीना नहीं होता, उस शक्ल में क्या करेगा रखेगा, और इस शक्ल में कहते हैं कि नहीं रखेगा क्योंकि 31 का महीना नहीं होता है, अरबी महीना 31 का नहीं होता है। ये मसला पूरा हो गया जो, हाँ बोलिए। जी
जी हाँ हाँ जाके क्या ले सकते हैं, कोई मसला नहीं। आप चूंकि आपका मसला वही है, अब अभी 31 तो आपका रोजा नहीं होना है, अब वैसे ही रोजा छोड़ के बैठे हैं, उससे बेहतर है कि आप जाकर उनके साथ पढ़ लें। आप चूंकि वैसे ही रोजा रखे हुए हैं तो आप ईद भी उनके साथ पढ़ लें जाकर, कोई मसला नहीं है। ये तो होता कि जब आप अकेले होते तब, लेकिन ऑलरेडी कुछ लोग पढ़ ही रहे हैं तो आप उनके साथ जाके पढ़ लेते हैं, तो मैं समझता हूँ कोई मसला। हाँ हाँ फिर से बोलिए। हाँ इख्तलाफी मसला है और वो लोग कर रहे हैं, यानी एक होता कि आप शुरू करते तो मसला होता कि जो है आप क्यों जमात से अलग होकर एक चीज जो है शुरू करें, बल्कि जमात के साथ ही आप ईद की नमाज पढ़ते। हम ये कहते आप शुरू नहीं कर रहे हैं, ऑलरेडी एक नमाज हो रही है, आप उसमें जाके शामिल हो गए, उतना ही किया आपने जो है। और फिर भी अगर आप यही शुरू करते तो आप नहीं शामिल होते थे, लेकिन चूंकि रोजा आपका वैसे ही चल रहा है, उसी तारीख से चल रहा है, वैसे ही चल रहा है, और उसी लिहाज से आपने जाकर के ईद, मैंने आपसे कहा ये 31 की शक्ल में, अगर 30 का सिर्फ मसला होता है तो मत जाइए आप इसी में, वो बेहतर शक्ल होगी आपके लिए, मेरे लिहाज से, मेरी अपनी राय के लिहाज से आपके लिए बेहतर शक्ल होगी। और इसमें किसी उस तरह के ताउन का मसला नहीं आएगा जो आप समझ रहे हैं, वैसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि वो लोग पढ़ रहे हैं, अगर आप नहीं भी जाएंगे तब भी पढ़ेंगे, वो आपकी वजह थोड़ी ना पढ़ रहे हैं। जी और कोई? जी हाँ, कुरान की आयतें हैं और जो है कुछ और चीजें भी हैं उसमें, जिसका सूरह बकरा के शुरू का आखिर का जो है वो, और कुछ और भी तलकीन करने का अभी बाद में कुछ और काम होते हैं जिनका ताल्लुक बिदात से है, तो अब उसमें कौन कौन सी बिदात वहां पे लोग करते हैं उसका जिक्र इंशाल्लाह आइंदे दर्स में आ जाएगा। इंशाल्लाह आ जाएगा। हाँ वही वो सजा के साथ, यानी मैंने कहा ना कि वही दुआएं जो किसी इमाम ने मांगी हैं, और वो दुआएं कैसी हैं? सजा के साथ है, सजा अरबी में कहते हैं उसको, यानी उसी लफ्ज पर खत्म हो गई सब जो है, और उसी वजह से लोग उस पर आमीन आमीन बोलते जाते हैं जो, तो वो उसके साथ भी इस तरह से मांगना, मैं सऊदी ही बाज़ उलमा के फतवे मैंने पढ़ा कि उसको सही नहीं समझते, यानी दुआ में तकल्लुफ के साथ इस तरह से दुआ मांगना उसको सही, खुद से जबान से निकल गया तो अलग बात है, ऐसे दुआ निकली तो कोई मसला नहीं, लेकिन तकल्लुफ के साथ जानबूझ करके उस तरह के अल्फाजी से दुआ मांगना, अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है तो सुन्नत की नियत में आप फिर वो करते हैं, लेकिन साबित नहीं है, किसी और ने किया है वो, तो आप जो है फिर तकल्लुफ करके उसी को करें, वही दुआ मांगे, वैसा नहीं, उससे बचना चाहिए, फिर बेहतर यही कि उससे बचना चाहिए, नहीं वो दुआ में उस तरह से खिलात नहीं करनी चाहिए, बात आपकी सही है, वही चीज वो सजा, उसी में वो सजा आ जाएगा, कुरान में सजा है ना, उस कुरान में जो है ना उसी को सजा बोलते हैं अरबी में, कि एक ही पर सारी आयतें खत्म हो रही हैं, नून पर खत्म हो रही हैं या फिर हा पर खत्म हो रही हैं, इसी को अरबी में क्या कहते हैं? सजा कहते हैं, तो दुआ में सजा इस तरह से नहीं रखना चाहिए। जी हाँ, पहले जो पहली रमजान से जो शुरू हुआ था वो भी साबित नहीं था, पहली गलती तो वहीं से हुई है, मैं पूरा कर दे रहा हूँ उसको, जो पहली गलती तो वहीं से शुरू हुई, तो वही जो एक चीज थी कि वो जो है साबित नहीं था, बात चलो अच्छी बात है आप कर रहे हो, मैं वो नहीं कह रहा हूँ कि जो है किसी की मैं बुराई करना चाह रहा हूँ, मैं वही पहले से आप पहले ही कह दिया कि हम किसी की बुराई नहीं कर रहे हैं, कुछ वो नहीं कर रहे, लेकिन अगर ये चीजें साबित नहीं है तो इतनी पाबंदी के साथ उसे करना कि कभी छूटे ना, इतनी पाबंदी कि कभी छूटे ना, इतनी पाबंदी करते हैं उसकी, जो वित्र पे कुनूत पढ़ते हैं वो भी वाजिब फर्ज नहीं है, यानी कभी छोड़ देना चाहिए, वो भी जो है इतनी पाबंदी के साथ जो है ये दर्स कि छूट गया तो खतीब से सवाल हो सकता है कि आज जो है दर्श नहीं दिया आपने, इतनी पाबंदी उसकी जो कि साबित नहीं है, वो खुद गलत था, फिर आप उसको लेकर के नहीं, वही हमारा सिलसिला अभी तक चला, पहले ही आप उस सिलसिले को क्यों चला रहे हैं यहां पर, वहीं पर जो चलो खत्म कर दो, अगर पहले शुरू भी किया था तो
लोगों को छोड़ो अपना अलग इंफरादी इबादत करने के लिए, इबादत करने दो, वहीं से जो शुरुआत हुई थी असल में वहीं से गलती हुई थी, हम उसको भी वो नहीं मानते। यानी आप जो रोज जो है एक करते हैं ये, कभी उसको छोड़ भी देना चाहिए, इन सब चीजों पर पाबंदी नहीं करनी चाहिए, वरना ये सुन्नत की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। अभी मैंने समझा है कि यहाँ मैं जो जानता हूँ, यहाँ पे लोगों का जो मिजाज है वो ये कि वो समझते हैं कि रमजान के महीने में ऐशा के बाद कुरान का दर्स और फजर के बाद हदीस का दर्स, ये गोया कि उसका एक हिस्सा है। हाँ, वो कब खत्म होगा? जब आप उसको छोड़ेंगे ना, वो तसव्वुर खत्म होना चाहिए, लोग उसका हिस्सा, इसीलिए बाकायदा एक इमाम को भी और एक तरावी पढ़ाने वाले को और एक दर्स देने वाले को मुतय्यन करते हैं। अब चूंकि इसमें उलमा का भी फायदा हो रहा है बोलकर के सब लोग चलाए जा रहे हैं, वो जो है वो अपनी जो है वो नहीं कर पा रहे हैं एक तरह से। अगर मैं कहूँ तो अगर जो है कुछ ना कुछ इसमें मैं समझता हूँ उसका भी असर है कि उनका भी एक फायदा होता है, उसमें जो है उनका भी एक मसला हल हो जाता है। बहरहाल गलत चीज है, गलत है। हाँ, इसलिए जो है बड़ा मसला है, इतने दुरुस हो जाते हैं कि अब वो सब समझते हैं कि अब मामला भर चुका है, अब कुछ दिन खाली करके उसके बाद जो है आओ जो है वो जो है। ये सब इन्हीं चीजों की वजह से है। पिछले साल मैंने मस्जिद अबू बकर में जो ईद के बाद का खुतबा दिया मैंने, वो इसी पर दिया था कि मैं समझता हूँ कि अगर ये मस्जिदें रमजान के बाद खाली हो रही तो कहीं ना कहीं हमारी भी गलती है। इसमें हम बाद चीजों के फजाइल ऐसे बयान कर देते हैं, यानी इतना मुबालगा कर लेते हैं फजाइल बयान कर लेने में कि लोगों के तसव्वुर में कोई और चीज आ जाती है कि बस ये हो गया तो अब सारा मसला खत्म है, वो एक रात की इबादत हो गई तो अब पूरा साल नहीं करेंगे तो चल जाएगा। ये नहीं, ये जो है एक रात की इबादत काफी नहीं है आपके, पूरे रात पूरे साल की इबादत नहीं हो जाती है उसमें, वो पूरे साल का हजार महीने की वो इबादत वही है। नहीं तो वो समझ करके बैठे हुए हैं कि एक रात जाग ले तो सारा मसला खत्म हो गया हमारा, अब उसके बाद जरूरत नहीं है हमको। नहीं, आप फजाइल बयान करने में भी एहतियात से काम लीजिए, तो शायद लोगों ने वो गलत समझ लिया है चीजों को और इसी वजह से रमजान के बाद मस्जिदें खाली हो जाती हैं कि हमने रमजान में अब इतना कमा लिया है कि अगर साल भर बैठकर खाएंगे तो कोई मसला नहीं है, फिर रमजान आएगा तो दोबारा कमा लेंगे। तसव्वुर तो यही है मेरे ख्याल में लोगों का। जो जी कोई और सवाल ना हो तो चला जाए। सुभानकल्लाहु बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका।